एक गांव में रामू नाम का गरीब किसान रहता था। रोज मेहनत करने के बावजूद उसकी फसल ठीक से नहीं होती थी। एक दिन वह खेत में काम कर रहा था कि तभी उसे एक छोटी सुंदर सुनहरी चिड़िया घायल हालत में मिली। रामू ने चिड़िया को उठाया और अपने घर ले जाकर उसकी देखभाल करने लगा। 2 दिन बाद चिड़िया ठीक हो गई और उड़ने लगी। जाते जाते वह रामू से बोली, मैं कोई साधारण चिड़िया नहीं हूं, मैं जादुई चिड़िया हूं। तुमने मेरी जान बचाई है, इसलिए मैं तुम्हें एक वरदान दूंगी। रामू ने कहा, मुझे बस इतना वरदान दो कि मेरी मेहनत बेकार ना जाए। चिड़िया में बोली, आज से तुम्हारी खेत की हर फसल दोगुनी होगी, और जब भी तुम्हें मुश्किल हो बस मुझे याद करना। यह कहकर जादुई चिड़िया उड़ गई। अगले ही दिन रामू के खेत में हरी भरी फसल लहलहा उठी। थोड़े समय में वह गांव का सबसे संपन्न किसान बन गया। लेकिन उसने कभी घमंड नहीं किया और अपनी खुशियां सबके साथ बांटता रहा।